ए मेरी जहरा जबी तुझे मालूम नहीं तू अभी तक है हसी और मैं जवान तुझे कुर्बान मेरी जान ए मेरी जहरा जबी तुझे मालूम नहीं तू अभी तक है हसी और मैं जवान तुझे कुर्बान मेरी जान तुझे कुर्बान मेरी जान कुर्बान मेरी जान कुर्बान मेरी जान अंकल और आंटी आपकी शादी की 50वीं सालगिरह पर ढेर सारी शुभकामनाएं ऐसा आपका प्यार और आशीर्वाद ऐसा ही बना रहे ऐसी हमारी इच्छाएं अबाउट मम्मी एंड पापा देयर इज सो मच टू से लेकिन यदि कुछ शब्दों में मैं कहूं तो पापा से हमने सीखा टू लिव एंड लेट लिव इन पीस and be happy in your own self. मम्मी ने हमें रिश्तों को निभाना सिखाया और मुझे यही लगता है कि शायद हम में जो ये a perfect blend जो मैं कहूँ उन दोनों से ही हमें थोड़ा थोड़ा कुछ सीखने को मिला है और ज़िंदगी में हम आज जिस मुकाम पे हैं वो उन्हीं के कारण है. So happy 50th anniversary mummy and papa. Wishing a togetherness forever. ये शौकिया ये बागपन जो तुझ में है कहीं नहीं दिलों को जीतने का फन जो तुझ में है कहीं नहीं ये शौकिया ये बागपन जो तुझ में है कहीं नहीं दिलों को जीतने का फन जो तुझ में है कहीं नहीं मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां मेरी जान जली सबसे पहले मैं भैया भाभी को हम सब बहनों की ओर से उनकी 50वीं विवाह की वर्षगांठ पर बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देती हूँ. साथ ही ऐसा मेरी विश्वास और शुभकामनाएं हैं कि आगे भी बहुत जल्दी ही हम लोग इस तरह के अवसर एक दूसरे को देते रहेंगे और एक दूसरे से मिलते रहेंगे. जहाँ तक मेरी यादों का सवाल है तो बचपन से ही मैंने भैया को क्योंकि घर में सबसे छोटी थी तो मुझे लगता है कि मैंने हमेशा से भैया को अपने पिता के स्थान पर दे पाया भी है और भैया ने हमेशा इसी तरह से अपने हर कर्तव्य को निभाया और उसी तरह से हमारी देखभाल की है जैसे एक पिता करते हैं. जो बोलो तो जानू गुरु तुमको मानू चलो ये भी वादा है. हाँ
जो बोलो तो जानू, गुरु तुमको मानू, चलो ये भी वादा है। थैंक यू, बोलना चाहता हूँ मैं इस ओकेजन पे, आप लोगों ने इतना इतनी केयर की हम सबकी और मेरी, और इतना सपोर्ट किया हमेशा, कि आज जो भी कुछ हूँ मैं आप लोगों की वजह से हूँ, और आगे भी जो गाइडेंस मिलती रहती है आप लोगों से, बहुत ही हेल्पफुल रहती है वो लाइफ में। हाय मम्मी पापा, आई लव यू सो मच। आई वुड जस्ट लाइक टू से फ्यू वर्ड्स अबाउट यू, बिकॉज यू नो देर इज सो मच टू से, बट आई विल जस्ट सम इट अप इन फ्यू वर्ड्स। पापा जी, आई हैव लर्न सो मच फ्रॉम यू इन माई लाइफ टूडे, वॉट आई एम इज बिकॉज ऑफ यू, एंड सिंसियरिटी, पेशेंस, बींग स्ट्रक्चर्ड एंड ऑर्गेनाइज इज वॉट आई हैव लर्न फ्रॉम यू। एंड मम्मी, यू हैव बीन ऑलवेज सो गुड टू अस, एंड यू हैव टेकन केयर ऑफ ऑल ऑफ अस सो वेल। आई हैव लर्न फ्रॉम यू सिंसियरिटी, लव, अफेक्शन, एंड टूडे आई फील I'm so popular with my friends, it's only because of you. That's your characteristics which I have taken, and just love you mom, love you dad. Wish you many many more years of love and togetherness. Love you. Socha hai ye ke tumhe rasta bhulaye, suni jagah pe kahin chhede dara. कह दूं तुम्हें या चुप रहूं, दिल में मेरे आज क्या है, जो बोलो तो जानू, गुरु तुमको मानू, चलो ये भी वादा है। कुछ गुनगुनाए, मस्ती में झूमे, जरा धूमे मचाए, सोचा है ये कि तुम्हें नजदीक लाए, फूलों से होठों की लाली चुराए। माई डियरेस्ट नाना नानी, आपको हैप्पी एनिवर्सरी, और मैं बस यही बोलना चाहूँगी कि थैंक यू, आपने नानी जी मेरे को हमेशा इतना अच्छा खाना खिलाया, इतना अच्छा खाना खिलाया, इतना बिगाड़ा है कि अब मेरे को बाकी खाना अच्छा ही नहीं लगता, मेरे को आपकी खिचड़ी, मेरे को आपका पूड़ी अचार, वो ही खा के मेरा दिन बन जाता है। और नाना जी, आपकी राइटिंग स्किल्स की वजह से आज मैं इतनी क्रिएटिव, मम्मा इतनी क्रिएटिव, और मैं क्या बोलूँ कि आपने अब मेरी मम्मी को जन्म दिया, और मेरी मम्मी ने मेरे को इतनी अच्छी अच्छी बातें सिखाई जो उन्होंने आपसे सीखी, इसके लिए थैंक यू सो मच। पारुल ने और पल्लव ने विशेष रूप से दोनों ने मिलकर मेहनत करके इतना अद्भुत इवेंट किया। आई एम सो मच इम्प्रेस्ड, एंड आई एम थैंकफुल टू ऑल द रिलेटिव्स हु हैव कम फ्रॉम सो फार, टुक आउट देयर प्रीशियस टाइम, एंड हैव मेड दिस इवेंट अ मेमोरेबल इवेंट।